ये श्रीमन नारायण नारायण ओ श्रीमन नारायण नारायण के बाद और कहने लगे हे इंद्रदेव तुम यहाँ बैठे हो तुम्हें कुछ मालूम है क्या कि दुनिया में करवट बदली है उल्टा हो गया जमाना है और कंकड़ पत्थर को के बधाए मौका नहीं ठिकाना दुनिया में करवट बदली है उल्टा हो गया जमाना है कंकड़ पत्थर को के बधाए मौका नहीं ठिकाना जवाब दिया दुनिया में करवट बदली है उल्टा हो गया जमाना है कंकड़ पत्थर तो देव भय देवों का नहीं ठिकाना है इंद्र कहने लगे नारद बाबा मैं समझा नहीं जवाब दिया हम समझा रहे आज के दिन तुम्हारे नाम की पूजा होती थी वो नहीं हुई किसके नाम में हुई है जवाब दिया बाबा नंद के पुत्र ने जो कन्हैया है उसने गोवर्धन पर्वत की पूजा कराई है एकदम से इंद्र को क्रोध आ गया और कहने लगा अगर ऐसी बात है तो आज ही उस वृंदावन को पत्ते की तरह से बांध दो मेघों को बुलाया आदेश दे दिया जाओ उस वृंदावन को उस बच्चे सहित पत्ते की तरह से बांध दो आज श्रोता बंधु जो हुक्म इंद्रदेव ने दिया अब तो और ये 20 रुपए छोटा सा मुन्ना पिन्नू ये भगवान की कथा प्रदान कर रहे हैं भगवान सुख शांति प्रदान कर रहे हैं पढ़ने लिखने में भगवान कन्हैया सदा आगे बढ़े हाय भगवान का प्रपोजल कलयुग में पत्र को बदलेगी का बात नामों बदले जा रहे हैं अब भैया काऊ को नाम विष्णु धर दो तो विष्णु जैसे काम ना करे तो फिर वो नाम देगा भोला रख दो तो वो भोले जैसे काम ना करे तो वो नाम देगा तासे जा कलयुग में सही नाम निकलना है चिन्नू पिन्नू बोल भगवान की अब एकदम से बादल बरसने लगे वृंदावन के ऊपर और इतनी घनघोर बारिश हुई श्रोता बंधु का हाथ से हाथ नहीं दिखा जो बारिश देखी और जब बंद नहीं हुई 24 घंटे हो गए तो एकदम से समझ गए सभी यदुवंशी कि ये इंद्र क्रोधित होकर के बरसवा रहे हैं। अब सभी यदुवंशी भगवान कन्हैया के पास पहुंचे
और ये छोटा सा मुन्ना रूप किशोर कश्यप, ये भगवान का लिखा प्रदान कर रहे हैं। भगवान कन्हैया लंबी आयु बढ़ाए, पढ़ने लिखने में सद्बुद्धि प्रदान करे। बोलिए गोविंद भगवान की। अब तो उसी समय यदुवंशी कन्हैया से कहने लगे, कन्हैया ये क्या करवा दिया तुमने, देखो तो सही। इंद्र क्रोधित होकर के बारिश करा रहे हैं, बंद नहीं हो रही है। भगवान कन्हैया कहने लगे, घबरा क्यों रहे हो, जिस गोवर्धन पर्वत की तुमने पूजा की है वही तुम्हारी रक्षा करेंगे, चलो आओ मेरे साथ। आज सभी यदुवंशियों को साथ लेकर के भगवान कन्हैया उसी गोवर्धन पर्वत के पास आ जाते हैं। जब बारिश नहीं बंद हुई तो एकदम से अपनी उंगली पर गोवर्धन महाराज को धारण कर लेते हैं और सभी से कहने लगते हैं, क्या राधा रानी सामने खड़ी हुई है और बोले हैं भगवान कन्हैया राधा से, ओ मेरे वीर के नीचे आजा, मेरे वीर के नीचे आजा, क्यों भी Yeah.